शेर, चूहा और नींदू भालू। बहुत समय पहले एक हरे भरे जंगल में एक छोटा सा चूहा रहता था। पास की गुफा में एक बहुत बड़ा भालू रहता था। ये बड़ा भालू कई महीनों से सर्दियों की नींद यानी हाइबरनेशन में था और बहुत जोर जोर से खर्राटे ले रहा था। एक दिन छोटा चूहा भालू के पास गया उसे जगाने के लिए, क्योंकि भालू की शोरगुल वाले खर्राटों के कारण वो पूरी सर्दी सो नहीं पाया। मिस्टर भालू, अरे मिस्टर भालू, सुनो, गर्मी आ गई है, अब तो उठ जाओ। लेकिन भालू फिर भी नहीं जागा। इस बार छोटा चूहा एक बिगुल लेकर आया। उसने पूरी ताकत से बिगुल बजाया, पर भालू फिर भी सोता ही रहा। चूहा थका हारा जंगल में भटक रहा था। तभी उसे अपने कुछ दोस्त मिले। क्या हुआ छोटे चूहे, इतना उदास क्यों हो? मत पूछो दोस्तों, पूरी सर्दी में भालू के खर्राटों के कारण सो नहीं पाया और वो अब भी नहीं जाग रहा। शायद शेर तुम्हारी मदद कर सकता है। क्या? मैं उसके पास क्यों जाऊं? उससे बात क्यों करूं? क्योंकि शेर इतनी जोर से दहाड़ता है कि जंगल के सारे जानवर तुरंत उठ जाते हैं। चूहा डर तो गया था, लेकिन फिर भी जंगल के राजा शेर के पास मदद मांगने चला गया। शेर अपनी गुफा के सामने सो रहा था। चूहा शेर को देखकर डर गया और वापस जाने लगता है, लेकिन तभी उसका पैर टहनी पर पड़ता है और उसकी आवाज से शेर जाग जाता है। ये कैसी आवाज थी? कौन है मेरी गुफा के सामने? अरे शेर महाराज, मैं आपसे मदद मांगने आया हूँ। प्लीज गुस्सा मत होना, मुझे डर लग रहा है। तुम तो इतने छोटे हो कि नाश्ते में भी फिट न हो पाओ। मैं तुम्हारी मदद क्यों करूं? मेरे प्यारे शेर महाराज, मेरे पड़ोसी भालू को जगाना होगा। वो हाइबरनेशन से जाग ही नहीं रहा। मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन मैं छोटा हूँ, मेरी आवाज छोटी है। आपकी एक दहाड़ से सब ठीक हो जाएगा। मेरे पास एक छोटे बेकार से चूहे के लिए समय नहीं है। मैं जंगल का राजा हूँ। शेर बिना मदद किए वहाँ से चला गया। वो जंगल के एक कोने में जाकर पेड़ के सहारे खड़ा हुआ और जोर जोर से खुजलाने लगा। ओह! शेर इतना खुजला रहा था कि चाहता था कोई उसे देख ना ले। उधर चूहा दुखी होकर लौट रहा था। तभी उसने जंगल से अजीब सी आवाज सुनी। वो आवाज की तरफ गया और शेर को देखा। शेर रुक रुक कर खुजला रहा था और बहुत अजीब लग रहा था। चूहा तुरंत शेर के पास गया। शेर ने उसे देखा तो खुजलाना रोक दिया, लेकिन साफ दिख रहा था कि उसे अभी भी खुजली हो रही थी। शेर महाराज, आपको क्या हो गया? मुझे नहीं पता चूहे, मुझे नहीं पता। मैं खुजलाना बंद ही नहीं कर पा रहा। ओहो! तुमने कुछ देखा सुना नहीं, समझे? चूहा ध्यान से देखने लगा और उसने शेर के बालों में छोटे छोटे पिस्सू मच्छरों को कूदते देखा। अब चूहे को समझ आया कि शेर इतनी खुजली क्यों कर रहा है। आपको पिस्सू मच्छर काट रहे हैं, मुझे मदद करने दीजिए। तुम मेरी क्या मदद करोगे? तुम तो एक छोटे से चूहे हो, मुझे अकेला छोड़ दो। अरे छोटा चूहा हिम्मत करके शेर पर कूद गया। अरे क्या कर रहे हो? नीचे उतरो, नीचे उतरो। चूहा शेर के बालों में घुसकर पिस्सू मच्छर बाहर फेंकने लगा। इससे शेर और जोर से खुजलाने लगा।
उसने अपने पंजों से जोर जोर से खुजलाना शुरू कर दिया। शेर सहन नहीं कर पाया और पेड़ से अपनी पीठ रगड़ने लगा। ओ नहीं, मैं तो कुचल जाऊंगा। मैं रुक नहीं पा रहा। जितना तुम दौड़ते हो उतनी ही खुजली बढ़ती है। नीचे उतर जाओ चूहे। शेर पास की झील की ओर भागा और पानी में कूद गया। चूहा लगभग डूब गया। शेर महाराज, बाहर निकलो वरना मैं डूब जाऊंगा। शेर बाहर आया और खुद को झाड़ने लगा। वो इतनी जोर से हिल रहा था कि चूहा मुश्किल से टिक पाया। बस थोड़ी सी जगह और साफ करनी है महाराज। आखिरकार शेर रुक गया। चूहे ने आखिरी पिस्सू मच्छर भी निकाल दिया। अब कैसे लग रहा है महाराज? अरे, खुजली तो गायब हो गई। क्योंकि मैंने आपके सारे पिस्सू मच्छर निकाल दिए महाराज। शेर को चूहे से की गई अपनी रूखी बातों पर शर्म आई। जब तुम मदद मांगने आए थे, मैंने तुम्हें छोटा समझकर मना कर दिया, लेकिन तुमने फिर भी मेरी मदद की। धन्यवाद। स्वागत है महाराज। आइए, मेरी पीठ पर बैठिए। मैं आपको घर छोड़ देता हूँ। जब चूहा और शेर चूहे के घर पहुँचे, उन्होंने गुफा से फिर जोर जोर से खर्राटों की आवाज सुनी। अरे, ये कैसी आवाज है? ये कैसी आवाज है? वे गुफा में गए। अरे, तुम सही थे चूहे। गर्मी आ गई है, फिर भी भालू सो रहा है। शेर ने गहरी सांस ली और इतनी जोर से दहाड़ा कि गुफा का फर्श हिल गया। शेर की जोरदार दहाड़ से आखिरकार भालू जाग गया और गुफा से भाग निकला। क्या हुआ? कोई समस्या है क्या? सूरज निकल आया? क्या गर्मी आ गई? कहाँ हूँ मैं? सब जानवर हंसने लगे और चूहा भी बहुत खुश हुआ, क्योंकि अब खर्राटों से उसकी नींद खराब नहीं होगी। हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि असली ताकत दूसरों की मदद करने में है। शेर बड़ा था, लेकिन मुश्किल में चूहे ने ही उसकी मदद की। लाइक, शेयर और फॉलो जरूर करें।